हाँ जी, क्या हाल है जी। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा स्पेशल है। आज कस्टमर की हमारे पास कॉल आई है कि हमारा स्वेप भाई फ्रिज कूलिंग नहीं कर पा रहा है। ये 2018 का मॉडल है, इन्वर्टर मॉडल। किसी और मिस्त्री को चेक कराया, उन्होंने ये कहा भाई इसकी कंप्रेसर की पंपिंग ख़त्म हो गई है, जिसमें कि इसकी कंप्रेसर चेंज होएगा। अब हमने जब जाके विजिट करा इसे फ्रिज को, हमें दिक्कत लगी, इसमें कंप्रेसर की दिक्कत नहीं लगी, इसमें दिक्कत लगी हमें इसकी लीक की। और लीक कहाँ पर था, जिसमें उन्हें उस बंदे को लीक नहीं मिल रही थी, इसमें हमें जाते लीक मिल गई। इसमें जो लीक थी हमारी ड्राई फिल्टर में, मैं यहाँ पे शक हो रहा था, क्योंकि ये चीज़ आपको कस्टमर से भी सुनवाएंगे। उस बंदे ने इसका कंप्रेसर ख़राब बताया कि अरे भाई इसकी पंपिंग ख़त्म हो गई है। हमने जब जाकर देखा, हमें दिक्कत लगी इसमें भाई चौकिन की, और इसमें दिक्कत लगी हमें लीक की। हमें कंफर्म पर यहीं से लीक लग रही थी, जिसमें कस्टमर ये कह रहे भाई यहाँ पे वो बंदे चेक करके गए हैं, यहाँ पे उन्हें झाग नहीं मिले सर्फ के पानी से, जिसमें कि उन्होंने खर्चा बताया इसमें 6,000 रुपये का। हमने नहीं करवाया। फिर उन्होंने हमारी वीडियो इंस्टाग्राम पे देखी, हमें बुलाया, हमने सही तरह से हिट करा। हिट करने के बाद हमने यहाँ पे जितना भी कार्बन सब उड़ाया, कार्बन उड़ाने के बाद जो इसमें हमने सर्फ का पानी मिला के हमने देखा, तो कंफर्म हमें यहाँ पे लीक मिल गई है। यहाँ पे हमने कस्टमर से कहा भाई यहाँ पे खर्चा आपका आएगा 1500 रुपये का, हमारा फ्रिज भी ओके हो जाएगा, कंप्रेसर भी ओके है। कस्टमर कह रहे थे भाई आपको हम पैसे जब देंगे जब इसमें बर्फ़ जमेगी। हमने कहा कोई दिक्कत नहीं, हम पैसे जब लेंगे। सबसे पहले जो है हमने यहाँ पे गैस अपनी चार्जिंग वाली लाइन काटी है, जहाँ से हम गैस चार्ज करेंगे। प्रॉपर आपको हम इसमें गैस डाल के दिखलाएंगे कैसे कूलिंग आएगी आपको। प्रॉपर हम आपको सब सिखाएंगे इसमें गैस डालना 8600 इन्वर्टर मॉडल में। सबसे पहले हमने गैस चार्जिंग वाला अपना पाइप काटा, फिर हमने देखा चेक करके यहाँ कंफर्म जो कितनी लीक जो थी हमारी माइनस थी, ज़्यादा मोटी लीक नहीं थी। कस्टमर वगैरह भाई 6-7 महीने से कूलिंग बहुत ना के बराबर कर रहा था। यहाँ पर हमने यहाँ पे पाइप अपना काटा, जितनी भी हमारी एयर थी सब हमने निकाल दी, जितनी हमारी गैस थी सब निकालने के बाद जो है यहाँ पे हमें कंफर्म पता चल गया भाई यहाँ पे ड्राई फिल्टर चेंज करके हमारी समस्या दूर हो जाएगी। इसमें नए ड्राई फिल्टर डालेंगे, उससे पहले जैसे सारा ड्राई फिल्टर हम बाहर को निकालेंगे। ड्राई फिल्टर इसमें नया लगाएंगे। ड्राई फिल्टर हमारा बाहर को निकल चुका है। यहाँ से हमारी कंफर्म लीक थी, यहाँ पर हमारे जो जिससे सेल्फ वैक्यूम वाली पाइप जो लगाते हैं कंपनी वाले, यहाँ से हमारी कंफर्म लीक थी। LG के फ्रिज सबसे ज़्यादा यहीं से लीक होते हैं। ये हमारे यहाँ पे पंपिंग चेक करी, पंपिंग हमारे बिल्कुल ओके थी। पंपिंग होने के बाद जो है यहाँ पर हम एक कॉपर का टुकड़ा लगाएंगे ये वाला, फिर इसमें हम जो है हम नया यहाँ पे पिनवाल लगाएंगे। हमेशा ध्यान रखना है पिनवाल नया जब लगाओ तो कॉपर का टुकड़ा जो लगा रहो, यहाँ पे लीक होने का ऑप्शन बहुत कम रहता। और ये बात एक बात और ध्यान रखना भाई, जो बंदे नए हों उनके लिए है ये। इसे जैसे हम यहाँ पे पावर देते हैं, कंप्रेसर जो है 10 मिनट के बाद स्टार्ट होता, और हम आपको आज सिखाएंगे इसे डायरेक्ट हाथों से चालू करना। ये भी आपको हम सब बातें सिखाएंगे। सबसे पहले जो इसमें हम पाइप अपनी ब्रेसिंग करेंगे। ध्यान रखना जितना अच्छा पाइप हीट करोगे इतनी अच्छी ब्रीजिंग आएगी। काफ़ी भाई कमेंट नहीं करते स्वेप भाई आप टुकड़ा क्यों लगाते हो, डायरेक्ट पिनवाल भी लगा सकते हो। भाई इससे ये होता है, एक तो हमारी ब्रीजिंग बहुत बिंदास होती है, लीक होने का कोई ऑप्शन नहीं रहता है। यहाँ हमारी बेल्डिंग हो गया है। बेल्डिंग होने के बाद जो है यहाँ पर जो है हम सेल्फ वैक्यूम का काम करूँगा मैं, क्योंकि यहाँ पे मैं वैक्यूम मशीन नहीं लाया हूँ। सेल्फ वैक्यूम भी बहुत अच्छा खासा काम करेगा। यहाँ पे मैंने सेल्फ वैक्यूम की कैप ही लगाऊंगा। उससे पहले आपके साथ ऐसा हुआ है तो बताना जरूर भाई कमेंट करके। यहाँ जब मैंने नया पिनवा अपना फ़िल्टर निकाला, हमें इसमें एक कमी लग रही है फ़िल्टर में, नए फ़िल्टर में। अभी भी मैंने गौर नहीं दिया, मैंने गौर नहीं दिया, आपको भी दिखाऊंगा आपने नोटिस करा है नहीं करा है। यहाँ पहले अपना पिनवा देखो, यहाँ से जो कैप एरिया वाला जो मुँह होता है यहाँ से बिल्कुल पंच था। ये चीज़ आपके साथ भी हो तो बताना जरूर भाई कमेंट करके। फिलहाल जो है मेरे साथ पहली दफ़ा हुआ ऐसा फिल्टर का मुंह बंद पंच मिला। आपके साथ हो तो कमेंट करके जरूर बताना भाई, और कुछ भी आपको पूछना आपका भाई जवाब देगा। यहाँ मेरा बढ़िया गया, मैंने ब्रेजिंग कर दी। ध्यान रखना जितना अच्छा पाइप हिट करो कॉपर का इतनी अच्छी कूलिंग आएगी। यहाँ फ्रेक्स लगाने की जरूरत नहीं होती, क्योंकि कॉपर पे बेल्डिंग बहुत बिंदास होता है। हमें मसाले की जरूरत पड़ती है लोहे पे और कॉपर पे बेल्डिंग करते हुए जब। यहाँ ध्यान रखना अपना जो एक चीज़ का अस्त्र का ध्यान रखना भाई, जो बंदे नए काम कर रहे हैं फील्ड के अंदर, कभी भी आप टागर लगाओ तो पिन वाल के और कैप उस पर फिल्टर पे ऊपर तक इस पर माँ चढ़ा करो। इससे ये होता भाई यहाँ पे जैसे मैंने अपना चढ़ा रहा हूँ, इससे ही होता भाई यहाँ से सबसे ज़्यादा लीक होता है, क्योंकि यहाँ पे हमारा पाइप का मार्जिन बहुत कम होता है। और आपके साथ भी हुआ होगा भाई यहाँ पे लीक मिली होगी तो बताना जरूर कमेंट करना। मैं सही करके इसमें पूरे में मसाला चढ़ा दूंगा, फिर उसके बाद जो है कैपरी लगाऊंगा। कैपरी कैसे लगाते हैं ये चीज़ का ध्यान रखना भाई। उससे पहले जो है मैं अपनी गैस डालूंगा, उसका पाइप सही करके खिसके साफ़ करूँगा, क्योंकि यहाँ पर मुझे अपनी गैस डालने के लिए कैपरी लगानी। यहाँ पर मैं पिनवाल का यूज़ नहीं करूँगा, कैपरी का यूज़ करूँगा, क्योंकि पिनवाल वहाँ यूज़ होने चाहिए भाई जहाँ उन्हें खतरा लगता है लीक होने का। यहाँ मेरा कोई ऑप्शन नहीं लीक होने का। गैस डाल के यहाँ पे पक्का बेल्डिंग कर दूँगा, यहाँ से कभी शिकायत नहीं आएगी लीक होने की भी। यहाँ मेरा मुंह यहाँ पे पंच कर दिया, पंच करने के बाद कैपरी लगा दूँगा। कैपरी अच्छी खासी बिल्डिंग करूँगा, क्योंकि यहाँ पे हमारा जो है यहाँ पे गैस थी, एयर थी बची हुई, यहाँ पे जो बार बार हमारी कैपरी में गैस आ रही थी, इसमें हमारा मुंह बार बार खुल लिया था। ध्यान रखना आपके साथ भी ऐसी हो सकता है, क्योंकि मेरे पास ज़्यादा टाइम नहीं था जो सारी गैस निकाल देता। यहाँ मेरी ब्रेजिंग बिल्कुल कंप्लीट हो गई है। अब यहाँ पे लगाऊंगा अपनी कैपरी का मुंह बढ़िया घिस लूँगा, क्योंकि यहाँ पे जितना भी कार्बन साफ कर दूँगा। अब जो मैं अपना कैपरी का मुंह खोलूँगा,
जैसे मैं खोल लूँ आप भी ऐसे खोलोगे, जरा सारा पंच नहीं देगा ना तो गैस सही करे घूमेगी नहीं। यहाँ मेरा बढ़िया गया, मैंने अपना मुँह खोल लिया। देखो कैपलरी का बिल्कुल बिंदास खुला है। और कैपलरी का एक बात ध्यान रखना, पूरी कैपलरी अंदर को अटैच नहीं करना चाहिए। आप पहले देख लो चेक करके, जब अटैच हो जरा सारी पीछे रहने दो, उससे ही होगा चोक होने का खतरा बहुत कम रहेगा। यहाँ मेरा बढ़िया गया, मैंने ब्रेसिंग करना चालू है। जितना अच्छा पाइप हिट करोगे इतनी अच्छी बेल्डिंग रोड घुमा करो। ठंडे पाइप पे बेल्डिंग रोड मत घुमा करो, उससे ये होता है भाई कि हमारी बेल्डिंग रोड वहीं चिपकने लग जाती है। और ज़्यादा हीट पाइप होगा तो कैपलरी वो हमारी ब्रेसिंग बहुत बिंदास होगी। ठीक है, यहाँ हमारा कैपलरी का हमारा टाका लग चुका है। अब दिखाते हैं कितनी सफाई से हमारा टाका लगा। लीक होने का कोई ऑप्शन नहीं है, जिसमें भी शक होने हो रहा है तो मैं शीशे चेक कर लूँ कहीं से मेरे पीछे ब्रेसिंग नहीं तो ना गई। यहाँ कहीं से ब्रेसिंग नहीं दी, बिल्कुल बिंदास टाका लगे। अब जो है मैं अपना यहाँ पे पिनवाल लगाऊंगा, पिनवाल सॉरी नहीं, यहाँ पे कपलर यूँ लगाने के बाद इससे ही होगा भाई यहाँ पे गैस डालने में बहुत आसानी होगी। आपके पास ये चीज़ होनी चाहिए, इससे ही होता है भाई पिनवाल के पैसे बच जाते हैं। यहाँ डायरेक्ट कैसे चालू होता है, यहाँ मैंने पावर दी है, कंप्रेसर मेरा स्टार्ट हो गया। आपको पता हो ये ट्रिक लगा के देख लो, कंप्रेसर चालू हो गया आपके सामने दिखाया। डायरेक्ट मैंने चालू करा, इसमें कोई शिकायत नहीं। अब मैं लगाऊंगा अपना सेल्फ वैक्यूम। यहाँ से अपना पाइप हमने यहाँ से लाइन अपनी बंद करी, यहाँ पे मेरा माइनस में सुई पहुँच जाएगी, तो इसका मतलब ये मेरा सेल्फ वैक्यूम चालू हो जाएगा। यहाँ देखो, यहाँ मैं कम से कम 20 मिनट सेल्फ वैक्यूम मेरा कंप्लीट हो गया। मैं झाग उस तरफ से पानी चेक करूँगा, यहाँ पे मेरा वो उठ रहे नहीं उठ रहे हैं झाग। यहाँ मेरा बहुत मामूली के हिसाब से हो रहा है, इसका मतलब मेरा सेल्फ वैक्यूम पूरा कंप्लीट हो गया। यहाँ पाइप अपना पंच करूँगा, पंच करने के बाद जो है यहाँ पे मैं अपना ब्रेसिंग कर दूँगा। आपकी वीडियो अच्छी लगी लाइक, भाई वीडियो अच्छी लग रही लाइक जरूर करना, बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है वीडियो बनाने में। और आपका भाई सब कुछ सिखाया गया, जो बंदे नए हो वो जो आप फॉलो करना, नए से टॉपिक के साथ रोज़ नए से नए टॉपिक वीडियो आती। यहाँ मेरी ब्रेसिंग पूरी हो गई। मैं इसमें गैस चार्ज करूँगा हेडोकार्बन। मैं चलते हुए कंप्रेसर पे गैस डालूंगा भाई, ये भी मेरा हुनर है भाई एक। अभी तक फिलहाल मेरे हाथ से चलते हुए गैस कभी चौक नहीं होती भाई मेरे हाथ से। यहाँ देखो मेरा कंप्रेसर चल रहा है, चलते हुए आपको गैस डालूंगा भाई। काफ़ी भाई ये कहते हैं भाई आप जो है चलते हुए गैस मत डाला करो, और क्या कमी होती है भाई चलते हुए कंप्रेसर पे गैस डालने की, कमेंट करके बताना जरूर। यहाँ मेरा कंप्रेसर चल लिया है, कंप्रेसर चलने के बाद जो है भाई ऐसे चलते हुए मैंने गैस डाल दी है। और कोई चौक नहीं होगा इसमें, और चलते हुए गैस बहुत आराम से उठती है भाई, कोई समस्या नहीं आ सकती। क्योंकि यहाँ मैं ज़रूरी नहीं है भाई यहाँ पे तार हटाने, देखो मेरी यहाँ पे कंप्रेसर चल भी रहा है और मेरी यहाँ पे गैस पहुँच भी रही है। कंप्रेसर बिल्कुल बिंदा चल रहा है, कंप्रेसर में कोई शिकायत नहीं है। ड्राई फिल्टर भी छू के देगा, कहीं से कोई लीक नहीं है। वीडियो अच्छी लगी लाइक जरूर करना भाई। कुछ भी आपको पूछना हो कमेंट करके तो वो कमेंट कर सकते हो, जवाब तुम्हारा भाई देगा। गैस ध्यान रखना, जितनी आराम से आप गैस डालोगे इतनी अच्छी कूलिंग आएगी और इतनी अच्छी कंप्रेसर की सेफ्टी होती है। गैस ज़्यादा स्पीड से मत डाला करो भाई, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। और आपके वहाँ कैरेट चल रहे हैं 800-600 गैस डालाएंगे तो वो बताना जरूर कमेंट करके। यहाँ मैंने प्रेशर रखा अपना दो प्रेशर रखने के बाद कूलिंग बहुत बिंदास आई। यहाँ देखो मैं अपनी बेल्टिंग नोट्स दिखा दूँ, 2 प्रेशर चल लिया, कूलिंग बहुत बिंदास आई। यहाँ पे मैंने कंप्रेसर देखा, कंप्रेसर को बिंदास चल लिया, कंप्रेसर में कोई शिकायत नहीं। ड्राई फिल्टर छू के देखा, ड्राई फिल्टर में कोई दिक्कत नहीं भाई, ड्राई फिल्टर बहुत बड़ा चल लिया। अब देखते हैं कंडेंसर में बहुत अच्छी हीटिंग आ गई। हीटिंग आने के बाद जो है अब मैं यहाँ पे लीक चेक करूँगा, क्योंकि यहाँ पे मेरी कहीं से लीक तो नहीं गई है। यहाँ मैंने कस्टमर गारंटी दी है 6 महीने की, क्योंकि यहाँ से कस्टमर की गैस 6 महीने तक लीक होती है, उसकी जिम्मेदारी मेरी है। यहाँ मैंने बढ़िया अपना ड्राई फिल्टर कस दिया, जैसे मैंने खोला ऐसे कस दूँगा। कसने के बाद जो है यहाँ पर जो मेरा यह वाला पॉइंट रह गया, पॉइंट रहने के बाद जो है वो भी कस दिया। यहाँ मेरी गैस पूरी हो गई। यहाँ पे मैंने पंच करूँगा, पंच करने के बाद जो है यहाँ पर कोई शिकायत नहीं। कोई हीटिंग चेक करी, हीटिंग बिल्कुल बिंदा चली। मैंने कम से कम 10 से 15 मिनट फ्रिज चलाया, कोई चौक नहीं हुआ, कोई शिकायत नहीं आई है। अब दिखाऊँ तो उसकी कूलिंग। आप हमसे काम करवाना चाहते हो, मेरा कॉन्टैक्ट नंबर ये है, बस आप लोकल के होने चाहिए, दूर के भाई बंदे मैसेज करोगे, कॉल मत करोगे। काफ़ी परेशान होता हूँ भाई कभी कभी साइट पे मैं। यहाँ मेरे कूलिंग बिल्कुल बिंदास आई, कूलिंग में कोई शिकायत नहीं है। कूलिंग में क्यों शिकायत नहीं आपको दिखाता हूँ भाई, इसमें बर्फ़ जमती देखो, पूरा फ्रीजर मेरा खुशक चल गया, कोई यहाँ पे पेसेप नहीं हो। कस्टमर शिकायत पहले बता रहे थे। यहाँ मेरे कस्टमर से लिए 1500 रुपये, और आपके वहाँ क्या रेट चल रहे हैं बताना जरूर भाई कमेंट करके। यहाँ देखो मेरा कम से कम 15 मिनट और चलाऊँगा। कस्टमर कह रहे भाई शोएब भाई 15 मिनट और चलाओ, किसी मिस्त्री ने कंप्रेसर ख़राब बताया था, उन्होंने ये कहा था हमसे भाई किसी से भी गैस पड़वा लो, उसमें गैस की दिक्कत नहीं है, कंप्रेसर की दिक्कत है। यहाँ मेरे को ब्रेसिंग बिल्कुल पक्के, यहाँ मेरा कोई ऑप्शन नहीं है लीक होने का, यहाँ मेरा ब्रेसिंग हो चुकी है। अब देखते हैं कस्टमर से पूछेंगे हमारे कंप्रेसर कैसे चल रहा है, और यही कंप्रेसर ख़राब बताया। अब दिखाता हूँ आधे घंटे की इसमें 15 मिनट की कूलिंग कितनी ज़बरदस्त आई। जरा सारा मैंने यहाँ पे पानी डाला था, पानी बिल्कुल सही हो गया है, जम गया है। यहाँ मैंने कस्टमर से बोला, कस्टमर कह रहा भाई कस्टमर फ्रिज है, आप भी कूलिंग देखो 15 मिनट की कूलिंग बिल्कुल बर्फ़ जम गया है। जिसमें कस्टमर से भाई मैंने कहा भाई उन्होंने कंप्रेसर ख़राब बताया था, बताओ यही कंप्रेसर है और आपका बर्फ़ जम भी गया। आपको सब बातें सुनवाऊंगा, कस्टमर कितनी तारीफ़ कर रहा है काम की। भाई काम अच्छा करोगे कस्टमर आपको दोबारा बुलाएगा। वो इस मिस्त्री के लिए आप क्या कहना चाहते हो भाई कमेंट करके बताना जरूर, ठीक है। वीडियो ज़्यादा लंबी हो गई भाई,
और जिस बंदे ने यहाँ तक देख लिया भाई, बहुत बहुत धन्यवाद उस बंदे का। और कुछ सीखने मिल गया हो भाई, कमेंट करके जब बताना जरूर भाई। और कहाँ से आप वीडियो देख रहे हो ये भी बताना जरूर भाई। और हमारा काम आपको अच्छा लग रहा है फॉलो करके जरूर रखना भाई। यहाँ कस्टमर दिल खुश हो गया है। यहाँ देखो कूलिंग कितनी ज़्यादा भाई, वही कंप्रेसर है जो कस्टमर को मिस्त्री ख़राब बता गया भाई। वीडियो देखने थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद।